तो आज मैं देखूंगा कि क्या इस फ्रेम के अंदर की बंदूकें असली है या नकली, लेकिन उसके लिए इसको पहले तोड़ना पड़ेगा। ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। ओ नो, ओ नो, खून निकल रहा है, बैंडेड। पता नहीं क्यों करा है मैंने। तो भाई हाथ में बहुत ज्यादा लग चुकी है, मैं जाता हूँ अभी डॉक्टर के पास, पट्टी कराता हूँ, फिर आके चेक करेंगे कि क्या ये असली है या नकली। फिर हम भागे भागे ऑटो में बैठ कर आ जाते हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर को दिखाते हैं। तो वो हमें 2-3 गालियां देते हैं, लेकिन फाइनली हमारी चोट को सिल कर उसमें मरहम पट्टी कर देते हैं। और मेरी मम्मी का रिएक्शन इस चोट पे कुछ ऐसा था, भाई सीरियसली मार खाते खाते बचाऊं। तो भाई फाइनली आ चुके हैं मरहम पट्टी कराकर। अब ये बंदूक का तो पता नहीं असली है या नकली है, लेकिन ये कांच पूरा असली है। इस बंदूक को निकाल के चेक करते हैं। ओ कील में अटकी पड़ी थी बंदूक। भाई ये बंदूक तो खिलौने वाली है। भाई देखने में तो ये असली सी लग रही थी। ये फ्रेम भी टूट गया, मेरा हाथ भी टूट गया और मिला क्या, ये खिलौना।